यदि आपके घर में रोज काली बिल्ली आ रही है या घर में रोज नुकसान हो रहे हैं, घर में भूत बाधा है, घर में बदबू आ रही है, तो घबराइए मत। एक छोटा सा उपाय आपका हर कष्ट का करेगा निवारण। आपको एक हींग चाहिए, कुछ 21 काली मिर्चों के दाने चाहिए। अपने पूरे घर के ऊपर से उतार कर एक पाथी के ऊपर, पाथी को जलाकर उसके ऊपर आप हींग और काली मिर्च डालकर धूनी देना शुरू कीजिए। आपके घर से भूत प्रेत बाधा खत्म हो जाएगी।